अरे भैया हमारे मापने का स्टाइल है ये। अच्छा अच्छा, लगा लो। हाँ ठीक है भैया, एक गिलास आएगा, लेकिन ये गिलास थोड़ा 7 इंच का है, तुम्हारा मोबाइल थोड़ा काटना पड़ेगा। मोबाइल को कट करोगे? हाँ थोड़ा कट करना पड़ेगा, गिलास थोड़ा छोटा है ना, 6 इंच का है और ये 7 इंच का है। एक बात बताओ, हाँ इससे पहले कहाँ काम करते थे? भैया इसके पहले मैं ना मार्बल वाले के उधर काम करता था। हाँ? मार्बल? मार्बल मार्बल ग्रेनाइट। भाई मुझे नहीं लगा है।